आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन ग्रेवी। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम शीतल है और आप देख रहे हैं कांशा किचन एंड ब्यूटी। ये हमने ले लिया है एक पतीला, उसमें 2 चम्मच ऑयल डाल दिया है बड़े वाले, और इसको अब हम ऑयल को गर्म होने देंगे अच्छे से। देखिए हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। ये हमने 2 प्याज ले ली थी मीडियम साइज़ की, और 2-4 हरी मिर्ची ली थी। इनको हमने बारीक बारीक काट लिया है। प्याज और हरी मिर्ची को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया हमने, और ये हमने प्याज हरी मिर्ची ऐड कर दी है इसमें। और इसको एक बार हम मिक्स कर देंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और बेल का आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अरे देखिए हमारा प्याज अब भुनना स्टार्ट हो गए हैं। इसको हमें और अच्छे से भूनना है अभी। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, और हमने थोड़ा सा कुट कर भी अदरक लहसुन डाला है। देखिए अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अभी हमारे प्याज भुन चुके हैं और हमने कुछ मसाले ले लिए हैं। इसमें 1 चम्मच हमारा धनिया पाउडर है, 1 चम्मच मिर्ची पाउडर है, 1/4 चम्मच हमारी हल्दी पाउडर, और 1 चम्मच हमने लिया है नमक, और ये 1 से 1.5 चम्मच हमने ले लिया है मीट मसाला, चिकन मसाला। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। ये थोड़ा सा पानी हमने इसमें और ऐड कर दिया है। अरे देखिए हमारा मसाला धीरे धीरे भुन रहा है। ये हमने 2 टमाटर ले लिए हैं। ये मीडियम साइज़ का टमाटर है, और अब हम इनको कद्दूकस कर लेंगे। ये हमने 2 टमाटर कद्दूकस कर लिए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये टमाटर। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे हमें जब तक भूनना है तब तक इसमें ऑयल सेपरेट ना हो जाए, अच्छे से पकना चाहिए। हमने आँच इसकी कम कर दी है। इसको ज़्यादा तेज़ आँच में नहीं पकाना है। इसमें हल्का सा पानी हमने और ऐड किया है। इसको मिक्स कर देंगे। इसी की हमारी ग्रेवी बनेगी, और बहुत अच्छी ग्रेवी बनेगी इसमें। और ये हमारा ग्रेवी चिकन बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी बनेगा। इसको हमने थोड़ा सा ढक दिया है 2-5 मिनट के लिए। अब हम इसका ढक्कन हटा के इसको चेक करेंगे थोड़ा। ये देखिए ये हमारा मसाला काफ़ी हद तक पक चुका है। इसको थोड़ा सा हम और पकाएंगे। इसको वापस से ढक्कन लगा दिया हमने।
और ये इसको एक बार और चेक करेंगे हम। ये देखिए, ये हमारा इसमें से ऑयल अलग हो गया है। देखिए ऊपर से आ रही है ना हल्की हल्की ये ऑयल की लेयर। इसका मतलब हमारा मसाला काफ़ी अच्छे से पक रहा है अभी। देखिए इसको एक बार मिक्स करेंगे हम अच्छे से। देखिए कितना अच्छा मसाला लग रहा है हमारा। ये हमारी ग्रेवी कितनी बढ़िया, कितनी सुंदर लग रही है। ये देखिए, अब हम इसको ढक्कन लगा के थोड़ी देर और पकाएंगे, 2 मिनट के लिए और पकाएंगे बस। और ये देखिए, ये हमारा मसाला 2 मिनट के बाद में पक चुका है। कितने अच्छे से पक चुका है मसाला। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चिकन। तो ये हमने 1 से 1.25 किलो के आसपास चिकन ले लिया है। इसको अच्छे से धो करके इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब हम धीरे धीरे इसमें चिकन ऐड करेंगे। देखिए, हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। पूरा मसाला इसके ऊपर कोट कर देंगे। अब अच्छे से चिकन को पूरे मसाले में मिक्स कर देंगे। इसमें मसाला चारों तरफ लग जाना चाहिए, सारी जगह लग जाना चाहिए। देखिए, ये हम इसको एक कपड़े की मदद से पकड़ करके और फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे। और अब इसको ढक करके इसको पहले थोड़ी 5 मिनट के आसपास हम इसको थोड़ा तेज़ आंच में पकाएंगे। और ये देखिए, 5 मिनट के बाद में हमने ढक्कन खोला है इसका। और ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। इसमें चिकन ने अपना आप ही पानी छोड़ दिया है। ये देखिए, इसकी ग्रेवी देखिए आप। इसमें हमें ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, बहुत थोड़ा सा हमने इसमें पानी ऐड किया था। और ये देखिए, हमारा काफ़ी हद तक चिकन ये पक चुका है। देखिए, मैं आपको पास में ला के दिखाती हूँ, कैमरे के बिल्कुल पास में। अब इसको हम थोड़ी सी देर और पकाएंगे, बस 5 से 7 मिनट बस। और ये हमारा चिकन ग्रेवी बिल्कुल एकदम रेडी हो जाएगा। देखिए कितना अच्छा हमारा चिकन लग रहा है। ये बिल्कुल पक चुका है। ये देखिए, अब हम गैस ऑफ कर देंगे। और ये देखिए, अब हम इसको थोड़ा सा धनिया पत्ती से इसको सर्व करेंगे। और अब हमने इसमें ऐड कर दिया है थोड़ा सा धनिया पत्ती। क्यों